नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी प्रिय दोस्तों का। दोस्तों, मुलेठी प्राचीन समय से चली आ रही है। यह एक आयुर्वेद औषधि है। इसका उपयोग काफ़ी रोगों के लिए किया जाता है। ये अंदर से पीले मलमेटे कलर की होती है। इसे नज़दीकी पंसारी की दुकान से आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। इसमें से हल्की खुशबू आती है जिसका प्रयोग कई रोगों को ठीक करने में किया जाता है। ये अंदर वह बाहर के चोटों के लिए काम में ली जाती है। मुलेठी जड़ काटने के 2 साल तक काम में ली जा सकती है। इसमें 40% तक पानी की मात्रा होती है। इसका स्वाद मीठा होता है। ये बच्चे, बूढ़ों, जवानों व महिलाओं के लिए अति गुणकारी होती है। मुलेठी का सेवन करके आप कई रोगों से निजात पा सकते हैं। ये घाव को जल्दी ही ठीक कर देती है। मुलेठी आँखों के लिए बहुत लाभकारी होती है। इससे आप अपनी आँखें भी ठीक कर सकते हैं। आप रोज़ाना 3-4 ग्राम मुलेठी का सेवन करें। आपकी आँखों की रोशनी धीरे धीरे करके बढ़ जाएगी। खांसी जुकाम में मुलेठी का प्रयोग करके आप अपनी खांसी जुकाम को ठीक कर सकते हैं। छाती में बलगम जम जाता है, मुलेठी इसे बाहर निकाल देती है। मुलेठी को शहद मिलाकर चाटें, इससे आपके छाती में बलगम दूर होगी और खांसी जुकाम से भी आपको निजात मिल जाएगी। सूखी खांसी आने पर आप मुलेठी के साथ काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर सेवन करें। इससे गले की सूजन वह काली खांसी में आराम मिलता है। कब्ज की समस्या भी मुलेठी से ठीक हो जाती है। गलत खानपान की वजह से पेट में कब्ज हो जाता है और मल त्यागने में हमें दिक्कत आती है। इंसान को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ऐसी स्थिति में आप मुलेठी को पीसकर गुड़ व पानी के साथ सेवन करें। आपकी कब्ज इससे दूर हो जाएगी। जिन इंसानों को जोड़ों में दर्द होता है वह भी मुलेठी का सेवन करके अपने जोड़ों को ठीक कर सकता है। आज बूढ़े जवान सब जोड़ों और मांसपेशियों के दर्द से परेशान रहते हैं। उनके लिए मुलेठी को रात भर पानी में भिगो दें, सुबह मुलेठी बाहर निकाल दें, उस पानी को आप पी लें। ऐसा करने पर आपकी मांसपेशियों व जोड़ों का दर्द खत्म हो जाता है। आपको इससे जल्द ही आराम मिल जाता है। आप इसका निरंतर प्रयोग करें, ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। जोड़ों का दर्द इससे बहुत ज़्यादा और बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। अगर कोई भी मानसिक रोगी है तो मुलेठी से उसका मानसिक रोग खत्म हो जाता है। ऐसे में मुलेठी का पाउडर बना लें और शहद के साथ रोजाना आधा चम्मच मानसिक रोगी को खिलाएं। 2 महीने में वह रोगी ठीक हो जाएगा। मुलेठी महिलाओं के लिए भी काम में आती है। इससे चेहरे की सुंदरता भी बढ़ती है। महिला अपने गोरेपन से ज़्यादातर चिंतित रहती हैं। वह मुलेठी के प्रयोग से अपनी त्वचा में निखार ला सकती हैं। वह यौवन बनी रह सकती हैं। इसके लिए मुलेठी का पाउडर अगर रोज़ थोड़ा थोड़ा सेवन करती हैं तो वह लंबे समय तक खूबसूरत व यौवन नज़र आ सकती हैं। अगर आप इसको घिसकर अपने चेहरे पर लगाती हैं तो आपके चेहरे के सारे दाग धब्बे और कील मुहासे भी इससे रातों रात ठीक हो जाते हैं। ये आपके खून को भी साफ करती है और फोड़े फुंसियों से भी आपको इससे राहत मिलती है। यानी आप इसे रोजाना 2 चुटकी पानी के साथ सेवन करें या सीधे चाट लें और घिसकर अपने चेहरे पर लगाएं। आपकी त्वचा में ये 4 चांद और लगा देती है। चेहरा साफ व गोरा हो जाता है। मुलेठी महिलाओं को सुंदरता प्रदान करती है। जो लोग सांस की बीमारी से परेशान हैं उनके लिए मुलेठी किसी वरदान से कम नहीं है। सांस के रोगी मुलेठी से अपने आप को ठीक कर सकते हैं। सांस के मरीज इसे रोज़ चबा चबा कर खाएं। इसका रस आपके लिए बहुत उपयोगी है। इससे आपके सांस लेने में कोई परेशानी नहीं आएगी। धीरे धीरे यह आपके छाती में जमा गंदे विषैलों को बाहर निकाल देगी और आपको खांसी, बलगम, कफ में भी इससे बेहद फ़ायदा हो जाएगा। दमा जैसे रोग को ख़त्म करने के लिए आप मुलेठी का इस्तेमाल ज़रूर करें। इससे लीवर भी आपका सही होता है। आप नियमित रूप से मुलेठी का रोज़ सेवन जरूर करें। मुलेठी से हृदय रोग भी आप सही कर सकते हैं। हृदय रोगी भी मुलेठी का प्रयोग जरूर करें, जिससे हृदय मजबूत होता है और हार्ट अटैक की संभावना खत्म हो जाती है। ये हृदय रोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। अंदरूनी चोटों के लिए ये बहुत फ़ायदा करती है। कई लोग अंदर के जख्मों को ठीक करने के लिए दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मुलेठी से अंदरूनी चोटों के जख्म जल्दी ही भर जाते हैं। इसलिए मुलेठी का सेवन करना ज़्यादातर उनके लिए लाभदायक होता है। मुलेठी से शरीर में किसी प्रकार का साइड इफेक्ट नहीं होता है, इसलिए मुलेठी का सेवन अंदरूनी चोटों के लिए फ़ायदेमंद होता है। मुलेठी को पानी में भिगो दें। सुबह मुलेठी के टुकड़े बाहर निकाल के इस पानी से कुल्ले करने से मुंह के छाले भी कुछ दिनों में ठीक हो जाते हैं। दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये मुलेठी की जानकारी? अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें और अपने यार दोस्तों को शेयर भी करें। और हमसे जुड़े रहने के लिए आप हमारा चैनल जो है वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें
अगला वीडियो हम आपके बीच में लेकर के आएँ, तब तक हम लेते हैं आपसे इजाज़त। जय हिंद।